अगर तुम ये कहानी सुन रहे हो तो एक बार अपनी माँ को याद कर लेना, क्योंकि हर माँ कुछ कहती नहीं, लेकिन बहुत कुछ सह लेती है। सुबह का समय था। घर के आंगन में हल्की धूप फैल चुकी थी। माँ दीवार से टिककर बैठी थी। आंखें खुली थीं, लेकिन शरीर में अब ताकत नहीं बची थी। तीसरा दिन था। चूल्हा अब भी ठंडा पड़ा था। पेट में भूख थी, लेकिन दिल में कोई शिकायत नहीं थी। माँ बस यही सोच रही थी, आज मेरे बेटे की शादी है। वही बेटा जिसे उसने अपने हिस्से की रोटी देकर पाला, कभी खुद भूखी रहकर। लेकिन बेटे को कभी भूख लगने नहीं दी। शहर में शहनाइयां बज रही थी। लाइटों से पूरा हॉल जगमगा रहा था। बेटा दोस्तों से घिरा हुआ था। हंसी, फोटो, वीडियो, हर तरफ खुशियां ही खुशियां। उसका फोन जेब में था, लगातार वाइब्रेट हो रहा था, लेकिन बेटे ने ध्यान नहीं दिया। उधर गांव में मां ने फोन उठाया, कांपते हाथों से नंबर मिलाया। रिंग गई, लेकिन कॉल नहीं उठी। मां ने फोन धीरे से नीचे रख दिया। हल्की सी मुस्कान उसके चेहरे पर आ गई। शादी है, फुर्सत कहां होगी। मां ने पास रखा, पानी उठाया, एक छोटा सा घूंट पिया। कमजोरी और बढ़ गई। पैर सुन्न होने लगे। आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया, लेकिन दिल अब भी बेटे की खुशी में ही लगा था। शाम हो गई। तीसरा दिन भी खत्म हो गया। उधर शादी भी खत्म हो चुकी थी। बेटा कमरे में आया, फोन उठाया। 10 मिस्ड कॉल नाम लिखा था मां। दिल जोर से धड़क उठा। बेटे ने तुरंत कॉल किया। एक बार, दो बार, कोई जवाब नहीं। अब उसे डर लगने लगा। बिना कुछ सोचे बेटा सीधा गांव की ओर निकल पड़ा। रात का अंधेरा था। रास्ता लंबा था, लेकिन दिल उससे भी ज्यादा भारी। घर का दरवाजा खुला मिला। मां जमीन पर बैठी थी, पीठ दीवार से लगी हुई, आंखें बंद थीं। होंठ सूखे हुए थे। बेटा जोर से चिल्लाया, मां। मां ने धीरे से आंखें खोली, कमजोर आवाज में बोली, आ गया बेटा। बस यही शब्द डॉक्टर को बुलाया गया। उसने मां की नब्ज देखी और धीरे से सिर हिलाया। 3 दिन से कुछ नहीं खाया था। बेटा घुटनों के बल बैठ गया। आंसू रुक नहीं रहे थे। मां ने उसका हाथ पकड़ा और बहुत धीमे से बोली, रो मत बेटा। मां भूखी रह लेती है, लेकिन बेटे को कभी भूखा नहीं देख सकती। उसी पल बेटे की सारी दुनिया टूट गई। उसे समझ आ गया, मां को भूख नहीं मारती, मां को मार देती है बेटे की अनदेखी। अगर आज भी तुम्हारी मां जिंदा है तो एक बार उसे गले लगा लेना, क्योंकि मां बिना बोले भी सब कुछ सह लेती है।